पूरी रात जागकर बीत रही है, पूरा दिन बैठे बैठे निकल जाता। भाई एक वक्त ऐसा भी आता है जब कोई चाहकर भी खुद को खड़ा नहीं कर पाता है, और यह वक्त उतना ही जरूरी है जितना पतझड़ का मौसम है। अब देखो यार, हम कितनी भी वैक्सीन वैक्सीन लगवा के बैठ जाएं, मशीन बनने का कितना भी भूत सवार हो हम पर, हम इस प्रकृति को, इस नेचर को, इस धरती माँ को तो कभी चैलेंज नहीं कर सकते ना। जैसे पेड़ों से पत्ते झड़कर पेड़ नंगे हो जाते हैं ताकि और कोमल और हरे भरे उस पे पत्ते आ सकें, जैसे ग्राउंड में घास पीली पड़ने लगती है ताकि नीचे से नई सुनहरी घास हमारे कदमों को चूम सके, जैसे दीवारों पे नया पेंट लगने से पहले वो पुराना पेंट झाड़ना पड़ता है, ठीक वैसे ही ये हमारा मुश्किल समय हमारे आगे वाले सफर को और शानदार बनाने के लिए हमारे इस पुराने खुद को मिटाने आया है। इसमें हम खुद को खोएंगे भी, आंसुओं से तकियों को भिगोएंगे भी, नाराजगी में चीखेंगे, दर्द में चिल्लाएंगे, मगर जैसे हर तूफान के बाद आसमान मानो एक मासूम सा बचपन हो जाता है, जैसे हर काली रात के बाद नया सवेरा आ जाता है, पतझड़ के बाद फूलों का, फलों का और अनगिनत पक्षियों का मेला लग जाता है, ठीक वैसे ही इस दुख और दर्द के समय के बाद हमारा नया खुद हमें इस दलदल से निकालने के लिए आ जाता है। नई राहें, नए लोग, पूरी नई एक जिंदगी इस काले अंधेरे के परे हमारे इंतजार में बैठी है। हमें तो बस इस दर्द में जितना हो सके उतना मुस्कुरा कर जाना है। नो पेन किलर्स, नो नींद की गोली ब्रो। वहां पहुंचकर बताएंगे ना कि कितना दर्द हुआ था, कैसे हमने ये पूरी काली रात जागकर बिताई है। सोचो अगर पेड़ों को भी हम पत्ते ना गिरने की दवा जड़ से पिलाने लग जाएं, तो फिर ना कभी नए फूल आएंगे ना ही फल, और शायद वो पेड़ भी इस हमारी हरकत से मुरझा जाएगा। ये मौसम जिसमें हम आकर बैठे हैं, ये हमारे खुद के अंदर का ही तो नजारा है। कुछ ऐसा है ना कि बाहर धूप है मगर अंदर बाढ़ आई हुई है, पर ये मत भूलना कि तू ही इस मौसम में खुद का सबसे बड़ा सहारा है। जो आज गम बनकर आया है वो कल तेरी ताकत बनकर आएगा, जो आज दर्द बन के आया है वो कल तेरी दवा बनकर आएगा। देख जिंदा है तू, ये दुख तो बस एक मौत का छोटा सा नजराना है, इसको ले, इसमें डूब, इसको जी, इसको पी। कल सवेरे उठकर तो फिर से तुझको बस खुद ही को दोहराना है।